Hello students, in this video we will continue further with mathematical tools. Okay, so we are going to cover something of coordinate geometry in this lecture. Now coordinate geometry is nothing but basic geometry jo hame physics mein use hogi. Okay, so let's start off with this basic mathematics, basic coordinate geometry. So sabse pehle we will start off with something called as straight line. Okay, now what do you understand by straight line? So let me draw a straight line over here. Okay, now let's say this is a straight line. Now straight line ki jo property hoti hai, the property of the straight line is the slope of the straight line is constant at all points. Slope of straight line is constant at all points. Okay, now if you want to find out the slope, how do you find out the slope of a straight line? Okay, so let's say, let's mark two points. Let's say this point is x1, this point is y1, and ye second point is, this point is x2, iska ye, and y coordinate is y2. Okay, now how do you find out the slope of a straight line? So slope is equal to, okay, delta y by delta x. So this is equal to y2 minus y1 upon x2 minus x1. Now if you look at the straight line, y2 minus y1, y2 ki value kam hai aur y1 ki value zyada hai, right? So y2 minus y1, this will be a negative number. And x2 minus x1, x2 is more than x1. So x2 minus x1 will be a positive number. So in this case, your slope will be, so let me just mark this. So in this case, your slope will be, this will be a negative number upon positive number. That is a negative number. So you have to remember this. Whenever your graph, in this case, this line is always called graph. Whenever your graph is downward sloping, मान लो ये नीचे सीधा आ रहा हो या ऐसा curve होके आ रहा हो, ऐसे केस में इसे slope is negative, so I write slope is negative for downward sloping graph. Okay, अच्छा. अब मान लो दो पॉइंट्स, अगर जो हम लोगों ने इन दो पॉइंट्स को ना बहुत दूर दूर कंसिडर किया, जरूरी नहीं ना कि आप दो दूर वाले पॉइंट्स हो, आप दो पॉइंट्स पास में भी दे सकते हो. मान लो आप यहां पे और एक पॉइंट देते हो. ओके, सो इसका जो ये एक्स कोऑर्डिनेट होगा दैट विल बी x3, एंड इसका ये जो वाई कोऑर्डिनेट होगा दैट विल बी y3. ठीक है, ये y1 है, ये y3 है. दिस इज y1, this is y3, this is x1, this is x3. तो यहां पे भी आप स्लोप फाइंड आउट कर सकते हो. यू कैन ऑल्सो फाइंड आउट द स्लोप इन दिस केस. योर स्लोप वुड बी इक्वल टू डेल्टा वाई बाय डेल्टा एक्स. नाउ डेल्टा वाई इज बेसिकली y3 माइनस y1, दिस इज y3 एंड दिस इज y1. तो डेल्टा वाई कैन बी रिटन एज y3 माइनस y1 अपॉन x3 माइनस x1. Now y3 minus y1, this is a very very small number. When you have very small numbers, आप कैसे लिखते हो उसको? आप लिखते हो dy, correct? And this is also a very small number, x3 minus x1, मतलब ये जो difference है, it is again a very very small number. So because this is also a very small number, आप इसको लिख सकते हो dx. So therefore, slope of the graph is equal to dy by dx. Okay, this is the slope of the graph. ये आया आप लोगों को समझ में? So you have to remember this, जो ये derivative है, this is also called as derivative of y with respect to x. So derivative of y with respect to x will also give you the slope of the graph. किसी भी graph का अगर जो slope find out करना है, तो आपको ये derivative find out करना है. Okay?
बाय द सेम लॉजिक लेट से अगर जो y एक्सिस पे लेट से इफ यू हैव वेलोसिटी v एंड x एक्सिस पे यू हैव टाइम, इन दैट केस स्लोप ऑफ दिस कर्व विल बी इक्वल टू dy by dx. तो y पे वेलोसिटी है एंड x पे टाइम है, तो dy by dx के जगह पे ये हो जाएगा dv by dt. ओके, सो स्लोप ऑफ एनी कर्व और स्लोप ऑफ एनी ग्राफ इज इक्वल टू dy by dx. इफ यू हैव अ स्ट्रेट लाइन, फॉर स्ट्रेट लाइन वी कैन यूज दिस फॉर्मूला, स्लोप ऑफ स्ट्रेट लाइन. अच्छा, दिस इज स्लोप ऑफ द ग्राफ विच हैज एनी शेप, ग्राफ विथ एनी शेप. ठीक है, नाउ वी विल गो ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट. ओके, अच्छा, नाउ वी विल कंसिडर वॉट इफ यू हैव एन अपवर्ड स्लोपिंग ग्राफ. ओके, एंड आई स्टिल कंसिडर अ स्ट्रेट लाइन. तो इसका भी अगर जो आपको स्लोप फाइंड आउट करना है तो स्लोप फाइंड आउट करने का वापस तरीका सेम है. ओके, स्लोप वुड अगेन बी इक्वल टू, आप वापस दो पॉइंट्स लोगे, x1, y1, दिस इज x2, दिस इज y2. स्लोप इज इक्वल टू डेल्टा y बाय डेल्टा x. डेल्टा y इज y2 माइनस y1, डेल्टा x इज x2 माइनस x1. दिस वुड बी द स्लोप. ओके, नाउ यहां पे y2 इज मोर देन y1, तो ये टर्म भी पॉजिटिव होगा. x2 माइनस x1, सो x2 इज मोर देन x1, तो ये टर्म भी पॉजिटिव होगा. तो इस केस में जो आपका स्लोप होगा दैट विल बी पॉजिटिव. सो आई कैन राइट स्लोप इज पॉजिटिव, पॉजिटिव फॉर अपवर्ड स्लोपिंग ग्राफ. ठीक है, व्हेन यू हैव अपवर्ड स्लोपिंग ग्राफ द स्लोप इज पॉजिटिव. ओके, नाउ वी विल गो ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट. यहां पे भी जैसे हमने यहां पे स्लोप फाइंड आउट किया था dy by dx, यहां पे भी आप कह सकते हो द स्लोप कैन ऑल्सो बी कैलकुलेटेड एज dy by dx. ओके, नाउ व्हेन यू हैव अ स्ट्रेट लाइन, व्हेन यू हैव अ स्ट्रेट लाइन, ओके, हम लोगों ने देखा हुआ है स्लोप ऑफ अ स्ट्रेट लाइन इज कॉन्स्टेंट एट ऑल पॉइंट्स. सो वी नो दैट फॉर अ स्ट्रेट लाइन स्लोप इज कॉन्स्टेंट. सो आई कैन राइट फॉर अ स्ट्रेट लाइन बिकॉज स्लोप इज कॉन्स्टेंट, देयरफॉर dy by dx is constant. Okay. Now let this constant be equal to, let dy by dx be equal to m. Okay. M is nothing but slope. Okay. ठीक है. Now, so आप किसी भी स्ट्रेट लाइन का आप इक्वेशन कैसे निकाल सकते हो? How can you get the equation of a straight line? So equation of a straight line is very very simple. Okay, अब इसको यूज करके हम लोग निकालते हैं dy by dx is equal to m. अब dx को ये साइड पे लेके जाओ, dy is equal to m into dx. अब हम लोग इसको इंटीग्रेट करेंगे, तो आप इंटीग्रेट करोगे तो इंटीग्रल ऑफ dy, अब दोनों साइड पे इंटीग्रेट कर रहे हो, m into dx. अच्छा, अब आपको ये पता है कि इंटीग्रल ये 1 है, इंटीग्रल ऑफ वन क्या होता है, एक्स होता है. तो यहां पे आपका वेरिएबल वाई है, तो इट विल बी इक्वल टू वाई. एम कॉन्स्टेंट है, एम बाहर आ जाएगा, एम बाहर आया तो अंदर बस वन बचेगा. इंटीग्रल ऑफ वन डी एक्स दैट विल बी इक्वल टू एक्स, प्लस हम लोग हमेशा कॉन्स्टेंट सी लगाता है. सो वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, दिस इज द इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन. Now you have to remember this, कि
इफ देर इज एन हाउ डू यू चेक कि कोई भी एक मान लो आपको इक्वेशन दिया हुआ है तो वेदर इट इज एन इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन और इट इज नॉट एन इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन, ये आपको कैसे पता चलेगा? सो इट इज वेरी वेरी सिंपल, आपको बस एक्स और वाई की पावर देखनी है. इफ द पावर ऑफ एक्स एंड वाई इज वन देन दैट इक्वेशन रिप्रेजेंट्स अ स्ट्रेट लाइन. सो पावर ऑफ एक्स एंड वाई, लेट मी राइट ओवर हियर, पावर ऑफ x and y should be 1. ठीक है, सो लेट मी गिव यू फ्यू एग्जाम्पल्स. 2x plus 3y equal to 4. ओके, सो 2x plus 3y equal to 4, इज दिस एन इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन? तो आपको बस x एंड y की पावर चेक करनी है. x की पावर 1 है, y की पावर 1 है, तो योर आंसर वुड बी यस, it represents a straight line. Okay, second example, 2x plus 3 by y is equal to 5. Do you think this represents a straight line? तो ये आपको कैसे पता चलेगा? आप इसको ऐसे लिख सकते हो ना, this is same as 2x plus 3y raised to minus 1, this is equal to 5. ना आपको बस x एंड y की पावर चेक करनी है. x की पावर 1 है बट y की पावर 1 नहीं है ना, इट इज माइनस 1. सो द इक्वेशन विल रिप्रेजेंट अ स्ट्रेट लाइन ओनली व्हेन पावर ऑफ x एंड y इज 1. सो बिकॉज पावर ऑफ x एंड y इज नॉट 1, देन दिस इक्वेशन डज नॉट रिप्रेजेंट अ स्ट्रेट लाइन. नो, इट इज नॉट अ स्ट्रेट लाइन. ठीक है, अच्छा नेक्स्ट एग्जाम्पल, let's say you have x raised to 1 by 2 is equal to 2 into y raised to 1 by 2. Now if you look at this equation, x and y ki power, it is not 1 and 1. So aap bologe ki sir, this is not a straight line. But aap dono side ko square kar sakte ho na. Now if you square both sides, aapko kya milega? Isko square karoge to you will get this as x. Is side ko square karoge to this will be 4 into y. Okay. So then, यहां पे if you look at this equation, the power of x is 1, the power of y is 1. So this also represents a straight line. So this represents a straight line. So अगर जो आपके पास ऐसा equation आता है जहां पे x and y की power बस 1 है, कुछ और नहीं है, तो only that equation will be equation of a straight line. Okay. But if the power of x or y is not 1 but it is something else, so that is not a straight line. Straight line ke liye the power of x and y should be 1. Ye rule hai, this is rule. Okay. Moreover, hame ye pata hai ki agar jo aapko is tarah se koi equation diya jaye to aap slope kaise nikaloge? To slope nikalne ka tarika ye hota hai, let me write it over here. Slope, ek minute. Let's say if an equation is given to you in this form, ax plus by plus c is equal to 0. अगर जो आपको ऐसा है कि equation दिया हुआ है, तो आपको ये याद रखना है, slope is always equal to minus of coefficient of x divided by coefficient of y. Okay. And ये जो c होता है, basically यहाँ पे ये जो आपका constant c होता है, what does this c tell you? C tells you the y intercept. Now y intercept का meaning क्या होता है? Y intercept का meaning ये होता है कि ये जो ग्राफ है, ये जो लाइन है, वो y एक्सिस को कहां पे कट कर रहा है. सो दिस रिप्रेजेंट्स द पॉइंट एट विच ओके ग्राफ कट्स द y एक्सिस. ओके, ठीक है. ओके, नाउ यू हैव टू रिमेंबर दिस. अब यहां पे हम लोग आते हैं, ax plus by equal to c, अगर जो इस फॉर्म में आपको ये दिया हुआ है इक्वेशन, तो आइदर यू कैन डायरेक्टली रिमेंबर दिस, स्लोप इज इक्वल टू माइनस कोएफिशिएंट ऑफ x अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ y, कोएफिशिएंट ऑफ x इज a,
एंड अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ वाई इज बी। आइदर यू कैन डू इट दिस वे, या फिर मेरी हमेशा आपको एडवाइस ये होगी कि इस इक्वेशन को ना हमेशा इस फॉर्म में कन्वर्ट करो, y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी। ऑलवेज कन्वर्ट दिस इक्वेशन इनटू दिस इक्वेशन। इसको आप इस फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करोगे, ठीक है, यू नो दिस, दिस इज ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इज इक्वल टू जीरो। आपको y के टर्म्स बस एक साइड चाहिए, तो बाकी टर्म्स को दूसरे साइड पे देखे जाओ। सो बी वाई इज इक्वल टू माइनस ए एक्स माइनस सी, ये और ये टर्म को ये साइड पे आप देखे जाओ। अब b से डिवाइड करो, सो दिस इज माइनस ए बाय बी इंटू एक्स माइनस सी बाय बी। नाउ यू हैव टू कंपेयर दिस इक्वेशन विद दिस इक्वेशन, इसको आप कंपेयर करो इससे, y इज इक्वल टू y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी। नाउ व्हेन यू कंपेयर द बोथ इक्वेशंस, y एंड y सेम है, x एंड x सेम है, तो आई कैन राइट देयरफॉर स्लोप, ये जो m होता है, m रिप्रेजेंट्स स्लोप, सो स्लोप इज इक्वल टू माइनस ए बाय बी, एंड ये जो होता है दिस इज योर y इंटरसेप्ट, तो आपका जो y इंटरसेप्ट होगा, अब y इंटरसेप्ट आपको ये कहता है ना कि ग्राफ y एक्सिस को कहां पे कट करेगा, तो y इंटरसेप्ट आपके केस में इट इज इक्वल टू माइनस सी बाय बी। देखो स्लोप ऐसे भी माइनस सी बाय बी आ रहा है, बट ये अननेसेसरी एक एक्स्ट्रा फॉर्मूला याद रखने के बजाय इट इज ऑलवेज बेटर कि व्हेन यू नो कि आपको अगर जो पता है x एंड y की पावर 1 है, दैट मींस दिस रिप्रेजेंट्स अ स्ट्रेट लाइन। तो अब अगर जो आपको पता है कि दिस रिप्रेजेंट्स अ स्ट्रेट लाइन, तो स्ट्रेट लाइन का जनरल इक्वेशन ये होता है ना, करेक्ट, तो इट इज इंपॉर्टेंट। तो आपको क्या करना है, आपको इस इक्वेशन को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। नाउ इस इक्वेशन को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है मतलब y के टर्म्स को आपको एक साइड पे रखना है एंड x के सारे टर्म्स को आपको दूसरे साइड पे देके जाना है। ओके, सो इफ आई हैव टू डू एन एग्जाम्पल विथ यू, लेट्स डू एन एग्जाम्पल, लेट्स से अच्छा यू हैव एन इक्वेशन 2x प्लस 3y माइनस 6 इज इक्वल टू जीरो। आपको स्लोप फाइंड आउट करना है और आपको y इंटरसेप्ट फाइंड आउट करना है। अब हाउ विल यू फाइंड आउट द स्लोप, तो आपको ये तो पता है x की पावर 1 है, y की पावर 1 है, सो दिस रिप्रेजेंट्स अ स्ट्रेट लाइन। नाउ बिकॉज दिस रिप्रेजेंट्स अ स्ट्रेट लाइन, तो आप इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो ना, तो y के टर्म्स को बस एक साइड पे रखो, 3y this will be minus 2x plus 6, so y is equal to minus 2 by 3x plus 6 by 3, so I write this, y is equal to minus 2 by 3x plus 2, अब इसको आप compare करो y is equal to mx plus c के साथ, okay, now when you compare this, this नंबर रिप्रेजेंट्स द स्लोप, सो आपका स्लोप जो होगा इज इक्वल टू माइनस 2 बाय 3। यू कैन सी दैट ये स्लोप नेगेटिव है, बिकॉज द स्लोप इज नेगेटिव, आपका ग्राफ जो होगा वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा, एंड y इंटरसेप्ट इज इक्वल टू 2, तो बेसिकली ये आपका y एक्सिस है, ये आपका x एक्सिस है, ये यहां पे टच करेगा, तो ये ग्राफ y एक्सिस को इस पॉइंट पे कट कर रहा है, तो ये जो y इंटरसेप्ट है आपका 2 है, सो दिस पॉइंट रिप्रेजेंट्स 2, ठीक है, ओके। अब अगर जो आपको x इंटरसेप्ट फाइंड आउट करना है, इफ यू वांट टू फाइंड आउट x इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट आपको बस क्या करना है पता है, पुट y एज जीरो। सी इस पॉइंट के जो भी कोऑर्डिनेट्स होंगे, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, मान लो x कोऑर्डिनेट इज x नॉट, y कोऑर्डिनेट इज जीरो ना, ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि अगर जो कोई पॉइंट x एक्सिस पे लाए करता है तो उसका y कोऑर्डिनेट जीरो होता है, उसी तरह से जो पॉइंट y एक्सिस पे लाए करता है उसका x कोऑर्डिनेट जीरो होगा, तो ये पॉइंट होगा 0.2, ठीक है,
तो अगर जो आपको x इंटरसेप्ट फाइंड आउट करना है, मतलब आपको ये पॉइंट फाइंड आउट करना है, तो आपको बस y की वैल्यू जीरो पुट करनी है। नाउ इस इक्वेशन में आप y की वैल्यू जीरो पुट करो, योर इक्वेशन इज 2x प्लस 3y माइनस 6 इज जीरो। सो 2x प्लस 3 इंटू जीरो माइनस 6 इज जीरो। आप इसको सॉल्व करोगे तो देयरफॉर यू विल गेट x एज 3। आपका ये जो टर्म है दिस बिकम्स 3। सो दिस बिकम्स योर x इंटरसेप्ट। ठीक है, सो आपको अब स्ट्रेट लाइन के बारे में समझ में आ चुका है। आपको ये पता है कि हाउ टू फाइंड आउट द स्लोप ऑफ अ स्ट्रेट लाइन, हाउ टू आइडेंटिफाई वेदर द गिवन इक्वेशन रिप्रेजेंट्स अ स्ट्रेट लाइन और इट डज नॉट रिप्रेजेंट अ स्ट्रेट लाइन। ओके, आपको ये पता है कि फॉर अ स्ट्रेट लाइन स्लोप इज कॉन्स्टेंट। ओके, अब मान लो कि इफ टू स्ट्रेट लाइन्स आर गिवन टू यू, वन इज दिस, सेकेंड वन इज दिस, तो ये जो लाइन है ये ज्यादा स्टीप है ना, एंड ये जो लाइन है ये फ्लैट है। आपको अगर जो डाउट होना था वैसे इमेजिन करो, आप दोनों लाइन्स पे बैठे हो। अच्छा, कौन से लाइन पे एक्साइटमेंट ज्यादा होगी? ऑब्वियसली ये लाइन पे एक्साइटमेंट ज्यादा होगी ना, इस लाइन से आप फटाफट फटाफट नीचे आ जाओगे। तो जिस लाइन पे एक्साइटमेंट ज्यादा होती है स्लोप इज मोर, तो आप कहते हो स्लोप इज मोर। आप वॉटर पार्क जाते हो तो बेसिकली आप इस साइड पे बैठना कभी प्रेफर नहीं करोगे, एक्साइटमेंट चाहिए तो आप इसी साइड पे बैठोगे ना, क्योंकि स्लोप इज मोर। ये फ्लैट है तो इसका स्लोप इज लेस। ओके, ठीक है। अच्छा, नाउ इफ यू हैव अ लाइन विच इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस, तो ये जो लाइन है ना ये ऐसी होगी, दिस इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस। ठीक है, नाउ लेट्स से दिस पॉइंट रिप्रेजेंट्स वाई नॉट। नाउ आप अलग अलग पॉइंट्स अगर जो इस पे देखोगे, लेट्स कंसिडर थ्री पॉइंट्स, तो इसका लेट्स से दिस इज एक्स वन, दिस इज एक्स टू, दिस इज एक्स थ्री। ये तीन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? इफ यू लुक एट दिस पॉइंट, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे x1, y0, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे x2, y0, एंड इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे x3, y0. व्हाट इज अ कॉमन थिंग दैट यू फाइंड ओवर हियर? यू फाइंड दैट ऑल द पॉइंट्स हैव सेम y कोऑर्डिनेट, करेक्ट? सो आई कैन राइट द इक्वेशन ऑफ दिस लाइन, द इक्वेशन ऑफ दिस लाइन इज रिटन एज y is equal to y naught. So when you have y equal to y naught, it means this line is, या ये जो equation है y equal to y naught, जैसे example y equal to 2, अच्छा, और let's say y equal to minus 3. So ये इसी form में ना y equal to something. So, ये जो इक्वेशंस है, दीज इक्वेशंस रिप्रेजेंट अ लाइन दैट इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस। ओके, दीज इक्वेशंस रिप्रेजेंट अ लाइन दैट इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस। तो कोई भी लाइन विच इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस, उसका जो इक्वेशन होता है वो ऐसा ही होता है, y इक्वल टू y नॉट। ओके, नाउ ये लाइन एकदम ही फ्लैट है ना, आप इस पे बैठोगे, इमेजिन करो आप इस पे बैठे हुए हो, तो आप कोई भी साइड पे शिफ्ट नहीं हो जाओगे, आप वहीं पे बैठे रहोगे। समझ में आ रहा है आपको? आप इस पे बैठोगे तो आप इस पे नीचे से स्लाइड होते आओगे, आप इस पे बैठोगे तो भी इस पे आप धीरे धीरे नीचे स्लाइड होके नीचे आ जाओगे, बट आप इस लाइन पे बैठे हुए हो तो आप किसी भी डायरेक्शन में स्लाइड नहीं होगे। द रीजन इज बिकॉज कि वी विल से दैट द स्लोप ऑफ दिस लाइन इज जीरो, लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस इज जीरो। ओके, सो व्हेन द लाइन इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस, उसका जो स्लोप होता है दैट इज जीरो। यू हैव टू रिमेंबर दिस। ओके, ठीक है। अच्छा, सिमिलरली, so m is 0,
Similarly, if you have a line which is parallel to y-axis, ओके तो आप इफ दिस पॉइंट इज एक्स नॉट तो आप इन पे सारे पॉइंट्स देखोगे तो इनके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे एक्स नॉट कॉमा वाई वन दिस विल बी एक्स नॉट कॉमा वाई टू दिस विल बी एक्स नॉट कॉमा वाई थ्री इन सबका जो एक्स कोऑर्डिनेट है दैट इज सेम सो व्हेन यू हैव अ लाइन व्हिच इज पैरेलल टू वाई एक्सिस तो इसका जो इक्वेशन होगा योर इक्वेशन ऑफ दिस लाइन विल बी इक्वल टू एक्स इक्वल टू एक्स नॉट सो एग्जाम्पल एक्स इक्वल टू वन एक्स इक्वल टू पाई सो इफ यू हैव अ इक्वेशन ऑफ अ लाइन विच इज ऑफ दिस टाइप एक्स इक्वल टू अ नंबर दिस रिप्रेजेंट्स अ लाइन विच इज पैरेलल टू वाई एक्सिस ओके सो दिस इज अ लाइन पैरेलल टू वाई एक्सिस And when you have a line that is parallel to y-axis, if it is a line that is parallel to y-axis, अब आप खुद इमेजिन करो आप इस पर बैठोगे तो क्या होगा सुम एकदम बहुत तुरंत नीचे आ जाओगे ना सो हम लोग कहते हैं कि इसका जो स्लोप है दैट स्लोप इज इंफिनिटी ओके सो when you have a line that is parallel to y-axis, its slope is infinity. When you have a line that is parallel to x-axis, its slope is zero. When you have a line which is parallel to x-axis, इसका equation लिखा जाता है y equal to something. And when you have a line that is parallel to y-axis, इसका equation लिखा जाता है x equal to constant, some number. ठीक है? अच्छा. Now we will go on to the next part, that is, how to find out the equation of a line when two points are given to you. So let's say two points are given to you. Okay. Please remember this using two points. We can draw only one straight line. So एक ही straight line होती है जो दो points से pass होती है मतलब कोई और ऐसी आप straight line नहीं बना सकते Okay. There is only this one line that is passing through two points. मान लो इन दो पॉइंट्स के आपको कोऑर्डिनेट्स पता है इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है लेट्स से x1 कॉमा y1 एंड इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है लेट्स से x2 कॉमा y2 सो हाउ कैन यू फाइंड आउट द इक्वेशन ऑफ दिस लाइन सो टू फाइंड आउट द इक्वेशन ऑफ दिस लाइन देयर इज अ फॉर्मूला दैट आई विल गिव इट टू यू इट इज y माइनस y1 इज इक्वल टू स्लोप इनटू x माइनस x1 ठीक है सो दैट इज y माइनस y1 इज इक्वल टू m इंटू x माइनस x1 नाउ हाउ डू यू फाइंड आउट द स्लोप ऑफ अ स्ट्रेट लाइन मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था स्लोप दैट इज m दिस इज इक्वल टू डेल्टा y बाय डेल्टा x सो विच इज y2 माइनस y1 अपॉन x2 माइनस x1 दिस इज हाउ यू कैन फाइंड आउट द स्लोप वंस यू गेट द स्लोप आप वो वैल्यू यहां पे पुट करो तो आपको इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन आ जाएगी एग्जाम्पल लेट्स से इफ टू पॉइंट्स आर गिवन टू यू वन कॉमा जीरो एंड टू कॉमा थ्री एंड आपको ये फाइंड आउट करना है कि व्हाट इज द इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन दैट इज पासिंग थ्रू टू पॉइंट्स तो दिस इज योर एक्स वन दिस इज वाई वन दिस इज एक्स टू दिस इज वाई टू पहले तो स्लोप निकाल लेता है I know it is y2 minus y1 upon x2 minus x1, y2 minus y1, 3 minus 0, 2 minus 1. So slope is equal to 3. Okay. अब इस equation में हमें put करना है. So therefore, the equation of the line is e. क्या होगा? Y minus y1. So y y1 की वैल्यू जीरो है दिस इज इक्वल टू स्लोप दैट इज थ्री एक्स माइनस एक्स वन एक्स माइनस एक्स वन की वैल्यू वन है सो दिस बिकम्स y इज इक्वल टू थ्री एक्स माइनस थ्री ठीक है सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस ये चीज जो है आपको समझ में आ चुकी है सो दिस इज द इक्वेशन ऑफ द लाइन दैट इज पासिंग थ्रू बोथ दीज पॉइंट्स
ओके, नाउ इफ आई गिव यू टू लाइन्स, एक ऐसी है, ओके, लाइन वन एंड दिस इज लाइन टू, एंड मैं आपको दो स्लोप्स देता हूं. स्लोप ऑफ वन ऑफ द लाइन इज टू, स्लोप ऑफ अनादर लाइन इज थ्री. अब आपको ये बताना है, सी दोनों के स्लोप्स पॉजिटिव होंगे क्योंकि दोनों अपवर्ड स्लोपिंग लाइन्स है, ये दोनों ऊपर जा रही है. ओके, नाउ आपको ये बताना है कि कौन से लाइन का स्लोप टू होगा एंड कौन से लाइन का स्लोप थ्री होगा. अच्छा, ये फ्लैट है ना, एज कंपेयर टू दिस, दिस इज फ्लैटर, सो बिकॉज दिस इज फ्लैट, फ्लैट लाइन का स्लोप कम होता है एंड दोनों में से दिस इज द स्मॉलर वैल्यू, सो दिस लाइन विल हैव अ स्लोप टू एंड दिस लाइन विल हैव अ स्लोप थ्री. ठीक है, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस. अच्छा, हमें स्लोप थ्री मिला, राइट. अच्छा, इफ द इक्वेशन ऑफ अ लाइन इज गिवन टू यू, तो देर इज वन मोर वे ऑफ फाइंडिंग स्लोप, जो मैंने बताया स्लोप, आई नो इट इज ऑल्सो इक्वल टू डी वाई बाई डी एक्स. ये सबके लिए एप्लीकेबल है, सारे टाइप के कर्व्स के लिए स्लोप इज ऑलवेज इक्वल टू डी वाई बाई डी एक्स. तो ये निकाले, सो दिस इज डी बाई डी एक्स ऑफ वाई, वाई इज थ्री एक्स माइनस थ्री, सो दिस नाउ बिकम्स इक्वल टू डी बाई डी एक्स. आपको पता है जब माइनस प्लस या माइनस साइन हो तो आप सेपरेट कर दोगे, थ्री एक्स माइनस डी बाई डी एक्स ऑफ थ्री. अच्छा, आप थ्री जो है बाहर निकालोगे, यू विल गेट डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स माइनस डी बाई डी एक्स ऑफ थ्री. अच्छा, दिस इज थ्री इंटू डी, डी एक्स बाई डी एक्स इज वन. रूल्स आप देखो डिफ्रेंसिएशन के, एंड डेरिवेटिव ऑफ अ कॉन्स्टेंट इज जीरो, तो योर स्लोप इज इक्वल टू थ्री. सो देखो हमें स्लोप थ्री ही आया ना. सो इफ द इक्वेशन ऑफ अ स्ट्रेट लाइन इज डायरेक्टली गिवन टू यू, सी आप पहले ही ये नहीं निकाल सकते, ये निकालने के लिए हमें इसको फाइंड करना पड़ा पहले. तो इफ टू पॉइंट्स आर गिवन टू यू, तो यूजिंग टू पॉइंट्स इक्वेशन ऑफ अ लाइन निकालने का तरीका यही है. ओके, इफ टू पॉइंट्स आर गिवन टू यू, दिस इज हाउ यू विल फाइंड आउट द इक्वेशन ऑफ द लाइन. बट इफ इक्वेशन ऑफ अ लाइन इज गिवन टू यू, लेट्स से वाई इज इक्वल टू फाइव एक्स प्लस फोर, तो आप इसका जो स्लोप है आप डी वाई बाई डी एक्स करके स्लोप निकाल सकते हो. ठीक है, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस. प्लीज गो थ्रू दीज फॉर्मुलेस, नोट्स बनाओ खुद के. ओके, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, चलो बाय एवरीवन.